हेलो पीपल, तो मैं स्टेप बाय स्टेप आपको दिखाऊंगी। तो ये मेरा शॉर्ट्स ध्यान से देखना और पूरा देखना, स्किप मत कर देना। सो हम स्टार्ट करते हैं। तो मैं पहले यूज़ करती हूँ स्किन डॉट एंड की का जेल वॉश, वो विटामिन सी प्लस ई का ही है। गैस मैं आपको बता दूं कि मेरे सारी स्किन केयर जो है ना ब्रांड प्रोडक्ट्स जो मेरे सी प्लस ई का ही है, तो आप याद रखना। ओके, तो सॉरी तो मैं विटामिन सी प्लस सी का मैं पहले जेल वॉश यूज करती हूँ। उसके बाद मैं करती हूँ सीरम गाइस, स्किन को लगाना बहुत ही ज़रूरी है। ज़्यादा ड्राई स्किन होती है जिसके, उसका तो लगाना बहुत ही ज़रूरी है। और मैं यही सजेस्ट करूँगी कि आप जो प्रोडक्ट्स यूज़ कर रहे हैं वो अपने कस्टमाइज स्किन के अकॉर्डिंग करना, यूज़ करना, कस्टमाइज करना, जो मैंने नहीं किया है बिकॉज मुझे स्किन के पता है सब एल्गोरिदम ये सब। तो डॉट एंड की का मेरे पास है सीरम जो विटामिन सी प्लस ई का है, सुपर ब्राइट फेस सीरम। ये बहुत ही अच्छा है गाइस। और जब तक ये सीरम आपके ऑब्जर्व नहीं हो जाता स्किन को, 5 मिनट्स वेट करना है। और उसके बाद गाइस मॉइस्चराइज करना है। जो ये मॉइस्चराइजर है सुपर ब्राइट है, वो सी प्लस ई का ही है, जो 24 आवर्स आपकी स्किन बहुत ही एकदम सॉफ्ट और मॉइस्चराइज रखेगा। ये बहुत यूजफुल है गाइस, आप कैरी कर सकते हो, स्पेशली गर्ल्स अपने बैग्स में, यहाँ पे बाहर जाओ ना तब। और उसके बाद मैं सनस्क्रीन यूज़ करती हूँ, ये SPF की 5C प्लस PA प्लस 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 मेरे पास है। ये है, बहुत ही यूज़फुल है, इसको लगाना बहुत ही ज़रूरी है। ये सनस्क्रीन ये मेरे पास ऑलवेज मेरी बैग में कैरी होती है। मैं जब तक मैं बाहर जाती हूँ ना, तब मैं मेरी बैग के साथ ये भी आता है, मैं ऑलवेज कैरी करती हूँ। तो गाइस मैं आप लोगों को सजेस्ट करूँगी कि मॉर्निंग स्किन केयर रूटीन करना बहुत ही ज़रूरी है। अपने लिए भी टाइम निकाला करो गाइस यहाँ पे। तो मैं वीडियो लंबा नहीं खींचूंगी। ये मेरा वीडियो पसंद आए, व्लॉग्स पसंद आए, मॉर्निंग स्किन केयर रूटीन, तो प्लीज़ मेरी चैनल को सब्सक्राइब कर दो, लाइक कर दो, शेयर कर दो। मैं आपके लिए इसी प्रोडक्ट्स के टाइप अकॉर्डिंग मैं न्यू व्लॉग्स लाऊंगी। तो प्लीज़ स्किप मत करो मेरा वीडियो। जो अभी मुझे देख रहा है, जो अभी बिगनर है यूट्यूब में, तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, लाइक कर दो, शेयर कर दो। थैंक यू फॉर वॉचिंग वीडियो गाइस। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में। बाय बाय।